दोस्तों तेजी से आ रही ये ट्रेन इस कुत्ते के ऊपर से निकल जाती है और जब ये ट्रेन पूरी तरह से निकल जाती है तब पता चलता है कि यह कुत्ता सदमे में आ गया है और यह कुत्ता वहीं पर जोर जोर से रोने लगता है और उसी ट्रैक पर लड़खड़ाने लगता है। तभी ये भले लोग आते हैं और इस कुत्ते के सिर पर पानी डालते हैं ताकि ये कुत्ता थोड़ा होश में आ सके और ये कुत्ता किसी और ट्रेन के चपेट में ना आ जाए। इसके लिए ये लोग इसे तोप कर रेलवे प्लेटफॉर्म पर रख देते हैं और इसके पूरे शरीर पर पानी डालकर हाथ फेरते हैं और फिर ये कुत्ता थोड़ा होश में आ जाता है। वैसे गाइस इन लोगों के बारे में आप क्या कहेंगे कमेंट में जरूर बताइएगा।